हेलो हेलो दोस्तों, आज हमारे पास मोबाइल है वीवो का मॉडल। इसमें प्रॉब्लम ये है, ये चार्जिंग नहीं कर रहा है। लगा के चेक करते हैं, करता है कि नहीं करता है। नहीं कर रहा है। मोबाइल ऑन है, ये देखें, चार्जिंग नहीं कर रहा है। इसका जैक का मसला है, जैक न्यू लगाएंगे इसका। तो एक बात बताओ। स्क्रू खोलने के बाद ये इसका जो ढक्कन है उतारने के बाद सबसे पहले हमें ये एंटीना की तार निकाल लेनी है एहतियात से। उसके बाद ये जिप निकाल लेनी है। जिप निकालने के बाद इस बोर्ड को इससे बाहर निकाल लेना है। इसके बाद काम है इसका, उसका काम। उसके बाद बोर्ड से ये जो इसके हैंड फ्री के ऊपर और जैक के ऊपर जो बुफरे लगे हुए होते हैं ये भी निकाल लेने हैं, क्योंकि जब हीट गन से हम इस जैक को निकालेंगे तो ये जल भी सकते हैं। इस बोर्ड को पीसीबी होल्डर में ऐसे फंसा देना है, के ऊपर हीट देते जाना। जैक हीट गन की मदद से निकालने के बाद हमें एक कॉपर की तार चाहिए, उससे हमें इसकी सफाई करनी होती है। सफाई का फ़ायदा ये है, उसके बाद जो हम न्यू जैक लगाएंगे वो बिल्कुल आसानी से लगेगा। तो आपको सफाई करके दिखाते हैं। ये देखें, ऐसे ऐसे आराम आराम से सभी को ऐसे साफ़ कर लेना है। उसके बाद ये जो इसके पॉइंट है ये सारे रीसोल्ड कर देने हैं। अब बारी आ जाती है न्यू जैक लगाने की। पिन जो है चार्जिंग जैक न्यू लगाने, कोशिश ये करना है कि अच्छे वाली लगानी है, कस्टमर दोबारा आके उसकी शिकायत ना करें। सबसे पहले इसको जूम कर जूम कर जूम कर अरे दौलत रुपये न्यू जैक को ऐसे लगा देना। सबसे पहले हम पॉइंट को शोल्ड कर देते हैं। पॉइंटों को शोल्ड करने के बाद जैक को मजबूत करेंगे। अगर ये अच्छी तरह पॉइंटें शोल्ड नहीं होते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा बिरोदा लगा देना। परेशान होने की कोई बात नहीं है। ये देखें, बिल्कुल अच्छी तरह से ये लग चुका है।
अब हम शोल्डर वायर की मदद से चारों तरफ से इसको मजबूत कर देते हैं। तो दोस्तों ये जैक हमारा लग चुका है। अब मोबाइल में लगा के चेक कराते हैं चार्जिंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है। उसको जैक को इसके अंदर लगा दिया है। अब चेक करते हैं चार्जिंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ये देखें बिल्कुल चार्जिंग कर रहा है। तो ये थी हमारी न्यू वीडियो आपके लिए। उम्मीद है पसंद आई होगी। पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक करें। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।